हे गाइस, हमने हमारा पिछला वीडियो जो हमने देखा था, आपने उसको बहुत सारा प्यार दिया था, लाइक दिए थे। अभी भी आपके पास टाइम है हमारा चैनल सब्सक्राइब करने को। हमारे चैनल का नाम है आशी एंड श्रेयसी। तो चलिए, आज का हमारा चैलेंज है नो हैंड ईटिंग चैलेंज। नो हैंड ईटिंग चैलेंज। तो फिर चलिए, बिना वक्त गवाए हम अपना ये बेहतरीन चैलेंज शुरू करते हैं। फर्स्ट राउंड से इसमें क्या होता है, हमारे हाथ पीछे रहेंगे और प्लेट्स यहाँ पे सर्व हो जाएंगी। हमें मुंह से औ औ औ करके खाना होता है। अगर आपको पसंद आए तो फिर अभी भी हमारा चैनल लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। एक बेल आती है, नोटिफिकेशन बेल, उसको भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट इंग्रेडिएंट हमारे हैं चिप्स। चलिए, और बीच बीच में हम पानी भी पी सकते हैं अगर हमें अलग टेस्ट नहीं चाहिए अपने माउथ में, इसीलिए हम पानी भी पी सकते हैं। ये पहले पानी से शुरू कर लेते हैं। मुझे तो बहुत अजीब सा लग रहा है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हमारा ये बेहतरीन चैलेंज। शुरू करें? चलिए, कोई चीटिंग नहीं करेगा। स्टार्ट। और हाँ, जो सबसे पहले खत्म कर लेगा उसे पॉइंट मिलेगा। आती तुम्हारा गिर गया। मैं तो उठाने के लिए तो हैंड का यूज कर नहीं सकती। नहीं, उठाने के लिए भाई। हाँ, चलो कोई बात नहीं। बस बाल पीछे करने के लिए कर सकती हो। हमारे मुंह बहुत गंदे हो रहे हैं। अरे क्या हो गया? सॉरी गाइस। ओए, उसको लाना पड़ेगा वरना तेरा पॉइंट नहीं माना जाएगा। ऐसा होता है। चलो ठीक है, मान लिया। अरे यार, इसे तो तुझे लेना पड़ेगा। आजा आजा, वो कैसे हटाऊं? और हाँ, एक और बात, अगर कोई जीत गया तो फिर दूसरा नहीं है, सब प्रॉमिस? नो, ये चीटिंग है। हाथ से थोड़े बोलते हैं, सिर्फ मुंह का यूज करना है। ये ईटिंग चैलेंज है, तो ईट का चैलेंज कर लेना। क्या हो गया? मेरा भी गिर गया अब। नम नम नम। इसको तो ठीक कर ले, मैं तेरा को ठीक कर लूं। पानी का क्या करूं? अब क्या करूं? आप लोग इसको घर पे कभी मत ट्राई करो। बाप रे, करना है तो कर लेना। मैं तो सांस ही फूल गई। अरे मेरे बाल की क्या है?
अरे यार फिर से गिर गया। मैंने खड़े होके हमने कुछ ज्यादा ही डाल दिया। गाइस अच्छा लग रहा है ना? आ जाए सब्सक्राइब कर देना, हम यहाँ पे मर रहे लाइक हैं। करना कभी मत भूलना एंड नोटिफिकेशन टिंग टिंग भी बजा देना। हाँ। इजी बंद नहीं कर रहा लेकिन चैलेंज नहीं पड़ेगा। फ्लेवर है ना। अब ये मत समझना कि पानी भी बिना उसके करना है। पानी तो हाथ लगा के पी सकते हैं। हाथ से पी सकते हैं पानी। चलो उनको तो पानी पीना है। हाँ अब लग रहा है मैं सारे खा लूंगी। तो खा ले भाई, मुझे अभी नहीं पीनी मैं। मुझे लग रहा है हमारा 5 मिनट से 10 मिनट का टाइम पूरा हो जाएगा। 5 मिनट हो गए। प्लीज लाइक कर देना, हम यहाँ मर रहे हैं सही में। अगर हमारे पास हाथ सेलो टेप से बांधे होते तो और भी बुरा होता। हाँ अच्छा वो हमने नहीं बांधे। अब मत समझना मैं खा रही हूँ, मेरे हाथ ये है तो मैंने पीछे कर रखे हैं। हाँ और मैं अपने बालों को पकड़ रखा। बाबा खा भी ले श्रेयसी। अरे अच्छा वो गिर नहीं रहे। क्या था खा रही है? हाँ कमेंट भी कर देना, हमने तो बोला ही नहीं। अब 2 आइटम्स नीचे आएंगे। वेट गाइस, सॉरी गाइस, हमारे फ्रेंड्स आ गए थे और वो हमें खेलने के लिए बुलाने नहीं आए थे, हमारे साथ ज्वाइन करने आए थे। बट क्या करें, अफसोस वो नहीं आ सकते। हाँ ये तो बहुत कम बचे हैं। चुई भी करते हैं, श्रेयसी सिर्फ खाते नहीं है। करता है पहला पॉइंट तो तेरा ही होगा। 7 ले। क्या हुआ? जीत गई तू। तो गाइस हमारे फर्स्ट राउंड का विनर श्रेयसी है, उसका सब सारा प्लेट खाली हो गया है। मेरे प्लेट में बस 5 चिप्स बच गए हैं, अब मैं इन्हें नहीं खा सकती। तो अब हमारे लिए वाटर ब्रेक है। चलिए वाटर ब्रेक करते हैं। आइए, हमारा सेकंड राउंड भी अच्छे से देखना। अब अगली बार शायद ही कुछ मीठा है। रुक जा, अभी अगला राउंड नहीं है। गाइस मैं अभी 2 मिनट मिला रही हूँ, आप यही रुकिएगा। सेकेंड इंग्रेडिएंट आ गया। और इसके विनर हम दोनों हैं। मैं जो पहले चूमना नहीं आसान नहीं होता है, पहले उठाना होता है।
अचीव हो गया। मैं भी होगा। तो इस राउंड के मेरे हम दोनों हैं 2 and 1। अब अगला आइटम तो बहुत ही मजेदार है। नेक्स्ट है जेम्स वही इसे हटाओ। ये देखिए, ये एक नए टाइप का जेम्स है। इसको हम मिनी चोको भी कह सकते हैं। अभी हम शुरू नहीं कर रहे शेशी, इट्स अ चीटिंग। Your time starts now. रुक जाओ। टाइम स्टॉप। नो, ऐसा नहीं होगा। एंड सो गाइस, शेशी के 3 हो गए, मेरे 1। कोई बात नहीं, अगली बार भी बहुत सारे चैलेंजेस आएंगे। अब आपको अगर अच्छा लगा हो लाइक कर दो। मेरे दांतों में दर्द हो गया बोलते बोलते और खाते खाते। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट जो मर्जी कर लो, लेकिन डिसलाइक मत करना। हाँ चलो, ओके बाय। ओके टाटा, बाय बाय, लव यू ऑल। और हम नेक्स्ट संडे या फिर नेक्स्ट संडे या तो कभी ना कभी जरूर मिलेंगे एक अलग चैलेंज या स्टोरी के साथ। चलिए बाय।